हेलो पेरेंट्स, यदि आपके छोटे से बच्चे या बड़े बच्चे के चेस्ट में कंजेशन हो रखा है और चेस्ट में खरखर की आवाज़ आती है, कफ जमा हुआ है, आप परेशान हैं, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। जो सबसे इफेक्टिव है वो है कि आप अपने बच्चे की चेस्ट की जो है मसाज करें, तेल से अच्छे से मसाज करें, जिससे कि आप मसाज करोगे जो भी कंजेशन हो रखा है वो हट जाएगा और बच्चा बहुत ही ज़्यादा लाइट फील करेगा। नंबर 2, आप स्टीम इनहेलेशन कर सकते हैं, वो भी बच्चे के नाक को खोलता है और चेस्ट को भी वो हल्का बनाता है। नंबर 3, आप अपने बच्चे को जो बाथरूम होता है वहां ले जाकर आप अपने बच्चे को अच्छे से बाथ दे सकती हैं। जो हल्का सा गुनगुना पानी लें, उसमें आप बच्चे को बाथ दें, जिससे क्या होगा कि बच्चे का जो भी चेस्ट में कफ है वो भी निकल जाएगा। साथ ही साथ आप बेबी विक्स रब इस्तेमाल कर सकती हैं, उसको भी आप अपने बच्चे की चेस्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। उससे भी बच्चे की जो चेस्ट में कंजेशन है वो रिमूव हो जाएगा। साथ ही साथ जितना हो सकता है आप अपने बच्चे को अपनी फीडिंग दें, वो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है किसी भी प्रकार के जो भी कंजेशन हो रखा